Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome everybody. I am Dr. Amjad Ali and today I am going to deliver lecture number 13 for the course Advances in Human Resource Development and Management. So first of all, let me give you a brief overview for the last lecture, lecture number 12. So what we have discussed in that lecture, we discussed on how to develop a base pay system. That actually we are to take decision that how we would be setting basic salary or wage rate for our employees, apart from setting incentives, commission or bonuses or administering benefits. This system in the previous level we have discussed how to set their basic salaries or wage rates. This system is actually dependent upon two basic methods. One is job evaluation, that we are to go through this process, job evaluation. Another is pay survey. Both of these documents, job evaluation and pay survey, would ensure that the salary or pay system, base pay system that we have actually developed for our organization is internally consistent and it is externally competitive. It means that we have actually developed a base pay system whereby employees won't be able to see any inconsistency with respect to their salary and the salary of any other employee within the organization, and this pay survey would actually be reflected into our basic pay system in terms of designing or in terms of ensuring external competitiveness. It means that now employees won't be seeing any inconsistency or mismatch between what they do for their organization and what the other people do with other organizations and what these people receive. So this job evaluation and pay survey would make our basic pay system internally equitable and externally competitive. Well, on the basis of this job evaluation and pay survey, we are to decide about pay structure. So the data that we would be having from this job evaluation, that how we have actually ranked or we have actually attributed relative worth to our jobs within our organization. हमने एक job, each job को within an organization कितने points दिए हैं relative worth determine करने के लिए. और दूसरी side पे हमारे पास pay survey के through आया कि for each job, for similar jobs, what is the average pay level within the market. So by plotting a market line, we are to determine pay structure. Market line के ऊपर हम mid point identify करेंगे और उसके कुछ 20% ऊपर maximum range होगी और उसके कुछ 20% नीचे minimum range होगी. So by this way we would be able to determine pay structure, grades, उसके mid point और minimum maximum, ये क्या होंगे हमारे pay structure हो जाएंगे. Then ultimately we have to actually place individual employees into these grades and we have to determine their average salary, their basic salary हमने determine करनी है. So here we would be taking input from their record with the organization, that would be their performance record as well as the period for which these employees are staying with the organization. So उसकी seniority organization में और उसकी performance organization में उसकी base पे हम इसकी इंडिविजुअल एम्प्लॉय को प्लेस तो कर देंगे, लेकिन उसकी पर्टिकुलर सैलरी कितनी होनी चाहिए उस एम्प्लॉय के लिए, वो हम डिटरमिन करेंगे बाय कीपिंग द सैलरी ऑफ दिस पर्सन इनटू द गिवन रेंजेस और उसमें एडजस्टमेंट करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ हिज परफॉर्मेंस एज वेल एज हिज स्टे विद द ऑर्गेनाइजेशन. Well, in the last lecture, we have also discussed certain issues involving pay increaser. Here we have discussed how pay would be increases on the basis of seniority. Seniority assumes that people would learn based upon their stay with the organization. So they actually accept their stay with the organization as a function of their learning or enhancement of different skills, knowledge and abilities. So because now they have stayed for another year with this organization, so they are to receive certain basic increases with respect to their basic salary.
अच्छा, इसमें और हमने कहा कॉस्ट ऑफ लिविंग एडजस्टमेंट होते, बिकॉज नाउ देर और देर सैलरीज आर वेजेस में बी लेस कंपेटिटिव, उसकी परचेजिंग पावर रिमेन हैज गॉन लो बिकॉज ऑफ द हाई इन्फ्लेशन रेट दैट इज प्रिवेलिंग इन द इकोनॉमी. सो ऑर्गेनाइजेशन वुड बी सेटिंग देयर बेस पे विद रिस्पेक्ट टू कॉस्ट ऑफ लिविंग एडजस्टमेंट. यूजली जो ऑर्गेनाइजेशन देती है एनुअल इंक्रीमेंट, वो होता है उसकी सीनियोरिटी या परफॉर्मेंस की बेस पे, और जो गवर्नमेंट देती है पे रेज, जो अपने गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को देती है 50%, 30% या 20%, 10%, वो होती है कॉस्ट ऑफ लिविंग एडजस्टमेंट को करने के लिए. और इसके अलावा इनका एक और होती है लमसम इंक्रीज, दे में एक्चुअली एडमिनिस्टर सर्टन लमसम इंक्रीजेज टू सर्टन एम्प्लॉयज जस्ट टू अवॉइड इंक्रीजेज टू देयर बेसिक सैलरी. दिस लमसम इंक्रीमेंट इज एक्चुअली वन टाइम एक्टिविटी, उसको पूरे साल में उसके जितने भी इंक्रीज है वो उसकी सैलरी में नहीं ऐड किया जाता. इंस्टेड ऑफ दिस दे आर टू रिसीव सर्टन लमसम इन लमसम पेमेंट्स, उसको साल में 50 या 40,000 या 20 या 1 लाख दे दिया जाता है, और उसकी सैलरी में इंक्रीज नहीं किया जाता, होता है तो बहुत कम होता है. सो दिस वॉज द समरी आर रिव्यू ऑफ द लास्ट लेक्चर. नाउ वी आर टू स्टार्ट आवर लेक्चर 13. सो लेट अस सी व्हाट आर द कंटेंट्स ऑफ दिस लेक्चर 13. वेल, द लर्निंग ऑब्जेक्टिव फॉर लेक्चर 13 इंक्लूड दैट हेयर वी वुड बी डिस्कसिंग वाई ऑर्गेनाइजेशन शुड गो फॉर वेरिएबल पे. वेल, दिस इज डिफरेंट देन वी हैव डिस्कस इन द प्रीवियस लेक्चर, वे वी हैव सेट देयर बेसिक सैलरी. बेसिक सैलरी डिटर्मिन करती है उसकी रेमुनरेशन इन रिस्पेक्ट ऑफ द एक्टिविटीज दे प्ले आर दे टेक पार्ट विद इन ऑर्गेनाइजेशन. तो बेसिक बेसिक जो बेस पे है उसमें उसकी सैलरी या वेजेस आती है. वेरिएबल पे दैट इज एक्चुअली डिटर्मिन ऑन द बेसिस ऑफ देयर लेवल ऑफ कंट्रीब्यूशन टू द ऑर्गेनाइजेशन. सो हाउ मच आर इन हो आर व्हाट मैनर दे एक्चुअली कंट्रीब्यूट टू द ऑर्गेनाइजेशन वुड बी एक्चुअली रिफ्लेक्टेड इन देयर वेरिएबल पे. सो वेरिएबल पे इज बियॉन्ड देयर बेसिक सैलरी. हेयर वी मे एडमिनिस्टर सर्टन इंसेंटिव, कमीशन हो सकता है, बोनस होता है, और कुछ ऐसी चीजें हो सकती हैं दैट इज एक्चुअली गोइंग टू रिफ्लेक्ट देयर लेवल ऑफ परफॉर्मेंस. सो बाई एडमिनिस्टरिंग दिस वेरिएबल पे ऑर्गेनाइजेशन वुड बी आइडेंटिफाइंग आर ऑर्गेनाइजेशन वुड बी रिवार्डिंग इट्स टॉप परफॉर्मर्स बाई गिविंग आर एडमिनिस्ट्रिंग दिस वेरिएबल पे. वेरिएबल पे क्या है, इट इज एडिशन टू देयर बेस पे इन टर्म्स ऑफ बोनस, इन टर्म्स ऑफ इंसेंटिव, इन टर्म्स ऑफ कमीशन. जैसे आपने देखा होगा सेल्स की जॉब्स जो होती हैं और ये फार्मास्यूटिकल सेक्टर में जो सेल्स पे जाते हैं लोग, उनकी सैलरी डिटर्मिन होती है ऑन द बेसिस ऑफ देयर परफॉर्मेंस, हाउ मेनी सेल्स दे हैव मेड विद इन द गिवन टाइम पीरियड इन दैट एरिया. नाउ विद इन दिस लेक्चर वी वुड ऑल्सो डिस्कस वॉट इज एक्चुअली वेरिएबल पे. देन वी वुड डिस्कस सर्टन अजम्पशंस ऑफ वेरिएबल पे, दैट वॉट आर द अजम्पशंस आर वॉट इज आर रैशनेल फॉर दिस वेरिएबल पे सिस्टम टू बी अडॉप्टेड बाई द ऑर्गेनाइजेशन. देन वी वुड डिस्कस सर्टन टाइप्स ऑफ वेरिएबल पे दैट इज एक्चुअली अवेलेबल एन ऑप्शन फॉर द ऑर्गेनाइजेशन टू एडमिनिस्टर विद दिस वेरिएबल पे. देन वी विल डिस्कस द फैक्टर्स दैट अफेक्ट अ वेरिएबल पे प्लान. What are the factors that affect variable pay plan? Then this lecture would include certain individual incentive program. जो ये types of variable pay है, types of variable pay. तो it can be of three types: individual incentives, group or team based incentives, and organization wide incentives. So within this lecture we would cover only individual incentives. So what are the types of individual incentives? Here we may see that piece rate system, bonuses and special incentive programs. A special application of this individual incentive programs is sales department जो होती हैं, sales team जो होती हैं, sales workforce जो होती है किसी भी organization. तो हम sales compensation और individual incentives को discuss करेंगे, and at the end we would be discussing advantages and disadvantages of these individual incentive plans. So starting with our current lecture,
So why organizations should go for variable pay? Variable pay organizations क्यों use करें? क्या ये जो basic salary है उसे उसको enhance करती है, उसको ज़्यादा उसमें efficiency लेके आती है, effectiveness लेके आती है? Why organizations should go for complex system? क्योंकि basic salary तो आपने पहले determine कर दी है. Each and every person is to receive fixed amount with respect to time given to the organization or with respect to a particular month. ठीक है ना? तो wages है वो time spent पे, number of hours पे determine होगी, और जो salary है that is fixed for a given month. तो क्या अगर variable पे हम decide करें कि जो उनके performance की base पे हम उसकी salary determine करेंगे, तो क्या ये ज़्यादा effectiveness लाती है, ज़्यादा लोगों employees की productivity ज़्यादा enhance होती है? Yes, we can say that this is a more innovative system, and through this way organization can enhance performance, because we see that employees through this variable pay system employees can control their salary. So agar basic salary receive karni hai to meri salary to fix hai at 35,000, theek hai, kisi ki 25,000, kisi ki 70,000, so salaries fix hai, so they can no more enhance their salaries. By introducing this element as a variable pay system, that your pay is now linked to some extent to your performance. So now employees can control their level of salary, their total jo compensation control kar sakte by showing high level of performance. Well, on the other hand, employers also believe in this system, because now we can see that organizations are adopting this variable pay plans. So what are the reasons that these organizations are going for this variable pay plans? Because through this variable pay plan, they can link individual performance to business goals. So now this can be taken as a mechanism to actually make them to work in the desired organizational direction. Otherwise, agar hum link nahi karenge, uske performance ko measure nahi karenge, so they may be taking efforts, or they may be exerting their efforts in any direction. So by actually adopting this variable pay plan, कि आपकी ये performance होगी quality की terms में, quantity की terms में, customer satisfaction की terms में, employee satisfaction की terms में, lesser number of accident की terms में, so you are rewarded. So by actually linking individual performance to business goals, this is the main aim of the organization, that in this way they would be linking individual performance to achieve organizational goals. By adopting variable pay plan, organizations or management is going to motivate its employees. So another important aspect of variable pay plan is to motivate employees, because now employees are encouraged to actually enhance their level of performance, or to show improvement with respect to their level of productivity, or improvement with respect to the quality of product service they are producing. So because now their performance is going to be measured, that would be actually reflected within their salaries, total salaries. So now employees are motivated. They may see no inconsistency or no unfairness. कि अगर मैं ज़्यादा काम करूँगा तो मेरी salary ज़्यादा होगी. So they now in this way employees who are positive or who are hard workers, they may be exerting high level of efforts, and they may be exerting their efforts in the right direction, because organization has identified the job behaviors or duties or activities that is required or that is desired by the organization. Well, by making contingent this variable pay plan, they may actually try to retain employees, because now this system rewards performance. This system is not going to reward seniority or certain qualification. This system actually rewards performance. Agar ek banda zyada kaam karta hai to uski salary bhi zyada hai. Agar aap kisi time period mein kaam nahi karte to aapki salary bhi kam actually aapko milti hai. So because they see fairness, so employees are retained. In this way, certain employees who are hard working may be retained by the way of this variable pay plan. Well, because on one hand employees can control their salaries, on other hand
management can control this control its cost by adopting this variable pay plan. Because if organization is not going to produce at high level, activity slow down ho gaya, economic activity slow hai. So ab organization kya hai, because they have linked the salary in terms of variable pay to their performance. So in the period of low performance, they are to pay less amount of salaries. Uski total salaries, jo budget hai salary ka, wo kam ho jaye, because organization is actually operating as at lesser level of production. So it may be a way to control cost by the organization. So this was a few of the reasons or rationale that why organization should adopt this variable pay plan. Now let us see what is a variable pay. We also call it incentive pay. Incentive pay ya variable pay kya hai? Students, we will be using this variable pay or incentive pay plans interchangeably. Iske same hi hai meanings. What is variable pay? This pay actually rewards employees for partially or completely attaining a predetermined work objective. So actually hum kya kehte hain, this is addition, jo variable pay, it is addition to, usually it is an addition to basic salary. So it completely or partially rewards, ya to aap sare, agar puri commission based hai to it partially, it completely rewards. अगर उसमें कुछ सैलरी या कुछ कमीशन है तो फिर इट पार्शियली रिवॉर्ड्स फॉर अटेनिंग अ प्री डिटरमिंड वर्क ऑब्जेक्टिव. तो इम्पोर्टेंट क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन हैज अ वर्क ऑब्जेक्टिव दैट इज प्री डिटरमिंड. इफ यू परफॉर्म, इट मींस दैट इफ यू परफॉर्म एट अ पर्टिकुलर लेवल देन यू वुड रिसीव कंपनसेशन इन टर्म्स ऑफ वेरिएबल पे एट दिस पॉइंट. तो आपको वो शो कर दीजिए कि अगर आप एक पर्टिकुलर मंथ में इतना टारगेट अचीव करते हैं इन टर्म्स ऑफ सेल्स आर प्रोडक्ट यूनिट प्रोडक्शन यूनिट्स आर क्वालिटी के मेजर्स, अगर आप इतना करते हैं सो यू वुड बी एंटाइटल टू रिसीव दिस मच इंसेंटिव या कमीशन या कोई और चीज. तो अब क्या है, नाउ दे हैव सेट अ प्री डिटरमिंड वर्क ऑब्जेक्टिव इन ऑर्डर टू रिवॉर्ड देयर एफर्ट्स फॉर अटेनिंग दैट ऑब्जेक्टिव. और ये इसमें क्या कम्प्लीटली भी रिवॉर्ड करती है परफॉर्मेंस को और पार्शियली भी रिवॉर्ड करती है. वेल वेरिएबल पे इसमें क्या है जी, इट्स कंपनसेशन अदर देन बेस वेजेस आर सैलरीज. वेरिएबल क्या है, इट इज अदर देन बेस वेजेस आर सैलरीज, इट्स अपार्ट फ्रॉम बेसिक सैलरी. बेसिक सैलरी एग्जिस्ट कर रही है अगर उसके प्लान का एक पार्ट है. अच्छा, कंपनसेशन दैट अदर देन बेस वेजेस आर सैलरीज दैट फ्लक्चुएट्स, ये क्या फ्लक्चुएट्स अकॉर्डिंग टू एम्प्लॉयज अटेनमेंट ऑफ सम स्टैंडर्ड सच एज प्री एस्टैब्लिश फार्मूला. दिस मे बी बेस्ड ऑन इंडिविजुअल परफॉर्मेंस ग्रुप गोल्स आर कंपनी अर्निंग्स. सो एक्चुअली इट इज एन एडिशन, इट इज अपार्ट फ्रॉम बेसिक सैलरीज आर वेजेस and it fluctuates according to employees attainment of some standard. तो जो standard set किया हो उसको कितना achieve किया है उसके ऊपर वो fluctuate करती है, vary करते है. That's why we call it variable pay. और ये क्या, it may be linked to certain achievement of certain individual objective, certain team objectives and certain organizational objectives. अच्छा, we have already said that it adds to basic pay. तो basic pay को ये ऐड करती है, इट इज अपार्ट फ्रॉम बेसिक पे एंड इट अपीयर्स एज वन टाइम पेमेंट्स. तो जो वेरिएबल पे है ये उस वक्त मिलेगी जब आप परफॉर्मेंस शो करेंगे. सो फॉर पर्टिकुलर पीरियड इफ यू हैव अचीव्ड योर ऑब्जेक्टिव सो यू आर एंटाइटल्ड टू रिसीव इंसेंटिव और कमीशन फॉर दैट पीरियड. अदरवाइज फॉर नेक्स्ट मंथ आपको सिंपल वही बेसिक सैलरी मिल रही है, आपका वो जो इंसेंटिव था वो सिर्फ उस मंथ के लिए था. ये कह लें कि आपकी बेसिक सैलरी में ऐड नहीं होता, ये एज एनुअल इंक्रीमेंट नहीं होता. दिस इज अ वन टाइम एक्टिविटी एंड इट इज मेड कंटिजेंट फॉर ओनली दैट पीरियड फॉर विच यू हैव अचीव्ड अ प्री डिटरमिंड परफॉर्मेंस.
तो जिस टाइम पीरियड में आपने परफॉर्मेंस शो की है उसमें तो आपको ये वेरिएबल पे इन टर्म्स ऑफ इंसेंटिव बोनस और एनी रिकग्निशन प्रोग्राम आपको मिलेगी, लेकिन जिस पीरियड में आपने अचीव नहीं की परफॉर्मेंस सो यू वोंट बी एबल टू रिसीव दैट वेरिएबल पे. क्लियर? देन वी आर टू डिस्कस assumptions of variable pay system, that why on what basis or what is the rationale for which organizations have gone for variable pay system. So on what basis actually organizations have adopted this variable pay system. Here if organizations see that individual employees and work teams differ in how much they contribute, कैसे कितना contribute करते हैं और इसमें important क्या है, what they do and how well they do. So organizations assume that individual and work teams differ in terms of how they contribute, kitna wo karte hain, how they contribute, kaise karte hain, what they do, kya karte hain aur how well, kitna acha wo karte hain. So important kya hai ki now people, individual employees as well as groups or teams differ in terms of how much they contribute, kitna karte hain. और दूसरा उसमें दो एस्पेक्ट्स हैं, क्या करते हैं और कितना अच्छा करते हैं, बिकॉज दिस कैन बी डिफरेंट विद रिस्पेक्ट टू डिफरेंट इंडिविजुअल विद रिस्पेक्ट टू डिफरेंट टीम्स. सो ऑर्गेनाइजेशंस आर बाउंड टू अडॉप्ट वेरिएबल पे सिस्टम और इंडिविजुअल्स डिफर करते हैं और ग्रुप्स डिफर करते हैं विद रिस्पेक्ट टू देयर परफॉर्मेंस. Well, another rationale is that company's overall performance depends upon the performance of individuals and goals. It's very clear organization ki overall performance kis pe depend karegi, individual ki performance pe aur uske groups ya team ki performance pe base karegi. So the more you are going to make them to perform, the more organization would be able to achieve its objective. So this is why organizations are going to develop this variable pay system. Another rationale that to attract, retain and motivate high performers. Unko attract karna apne organization mein, unko retain karna aur motivate karna, this may be achieved through variable pay system. And another important objective or assumption of variable pay system is to be fair to all employees. A company needs to reward employees on performance. ठीक है, तो ये नहीं कि जी एक ही स्केल पे या एक ही तरह की जॉब्स करने वाले को बेसिक सैलरीज चूंकि इक्वल है सो दे मे बी रिवार्डेड इक्वल सैलरीज नो मोर दैट हाउ मच दे कंट्रीब्यूट टू द ऑर्गेनाइजेशन. तो एक बंदा जो ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है वो कहेगा आई एम बीइंग रिवार्डेड एट लो लेवल, और जो कम काम करता है वो खुश है कि जी मुझे तो सबके बराबर सैलरी मिल रही है, मैं काम करूँ ना या करूँ. तो इट प्रमोट्स एक्चुअली inefficient or counterproductive work practices. So in order to show a fairness with respect to entire organizations, you may be adopting this variable pay system, because it is actually based upon the level of performance that individual employees or groups would deliver. So these are the few assumptions of a variable pay system. Now here we are going to discuss how we can contrast a variable pay system with service pay system. Variable pay system that actually takes into account the performance, individual performance of employees as well as performance of these people within groups. Variable pay system based on performance and service pay system based upon their level of stay or based upon their seniority. So how we can contrast or what are the different assumptions or rationale for these two different types of system. These are actually two extremes to adopt a pay system, that is whether you are going to adopt a variable pay system or a service pay system, seniority based pay system, kaun sa aapne lena. So it may be actually suitable to your type of organization, your industry where you are present, as well as your organization or your philosophy of management. Both systems we can see that are equally applicable in different organizations. So variable pay system says that some jobs contribute more to the organization than others. ठीक है, तो जॉब्स की जो इंपॉर्टेंस है दैट इज डिफरेंट विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन. सो ऑल जॉब्स आर नॉट इक्वली इंपॉर्टेंट विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन.
Well, service-pay system assume that time spent is the primary measure for employee contribution. तो ये जॉब्स नहीं डिटरमिन करते, ये उनकी जो स्टे विद द ऑर्गेनाइजेशन, उनकी सीनियरिटी डिटरमिन करती है कि जो उसकी क्या है जी एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन क्या है. इट इज टू बी डिटरमिन्ड ऑन द बेसिस ऑफ देयर सीनियरिटी. वो कहते हैं कि जी कुछ जॉब्स ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती हैं, ये कहते हैं कि जी नहीं, जो टाइम स्पेंड है दैट वुड डिटरमिन द लेवल ऑफ एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन. वेल हेयर वेरिएबल पे सिस्टम अज्यूम दैट सम पीपल परफॉर्म बेटर देन अदर्स. ये कहते हैं कि कुछ लोग अच्छा काम करते हैं, कुछ लोग कम अच्छा काम करते हैं या बुरा काम करते हैं. वेल हेयर इट अज्यूम दैट लेंथ ऑफ सर्विस इज अ प्राइमरी डिफरेंशिएटिंग फैक्टर अमंग पीपल. ये अज्यूम करते हैं कि जिसकी जितनी स्टे होगी ऑर्गेनाइजेशन, जितना ज़्यादा सीनियर होगा वो उतना ज़्यादा इफेक्टिव होगा ऑर्गेनाइजेशन, उसकी परफॉर्मेंस उतनी ज़्यादा. सो वी कैन डिफरेंशिएट परफॉर्मेंस ओनली ऑन द बेसिस ऑफ देयर स्टे विद द ऑर्गेनाइजेशन. वेल we can see that both of these arguments are valid but in different organizations. So jo ek progressive organization that is a market based competitive organization, to usme hum dekhenge ki ji it is based upon the skills, the knowledge, abilities, characteristics of the organization pe of employees pe depend karti hai ki some people perform better than others. ye market mein jo companies compete karti hain ki उसकी डिजाइन एम्प्लॉयज के न्यू स्किल्स कितने हैं, एम्प्लॉयज़ के मार्केट स्किल्स कितने हैं, एम्प्लॉयज़ के इंटरपर्सनल स्किल्स कितने हैं, एम्प्लॉयज़ के लीडरशिप स्किल्स क्या हैं, या एम्प्लॉय का प्रोडक्ट नॉलेज क्या है, एम्प्लॉय का मार्केट नॉलेज क्या है. डिफरेंट बेसिस पे हम डिटरमिन करते हैं हु परफॉर्म हायर देन अदर पर्सन. और दूसरी साइड पर हम कहते हैं लेंथ ऑफ सर्विस इज द प्राइमरी डिफरेंशिएटिंग फैक्टर अमंग पीपल, लेंथ ऑफ सर्विस. सो ब्यूरोक्रेसी मिलिट्री जॉब्स में जो ट्रेडिशनल स्कूल्स हैं, टीचिंग सिस्टम है हमारा गवर्नमेंट बेस का, उसमें सिंपल लेंथ ऑफ सर्विस की बेस पे सारी चीज़ डिटरमिन होती है. सो उस ट्रेडिशनल सिस्टम में अज्यूम कहते हैं कि लेंथ ऑफ सर्विस अ प्राइमरी डिफरेंशिएटिंग फैक्टर अमंग पीपल. तो वो लोग वो चीज़ फॉलो करते हैं. और जो कंपेटिटिव ऑर्गेनाइजेशन मार्केट बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन, वो कहते हैं कि सम पीपल परफॉर्म बेटर देन अदर्स. इट इज़ नो मोर द seniority that contributes the level of performance of employees. Here we say that a variable pay system says that employees who perform better should receive more compensation. So it is very much logical, jo jitna zyada kaam karta hai use utni zyada salary milni chahiye. Well, this seniority or service pay system says that contributions are recognized through different amounts of base pay. तो कहते हैं कंट्रीब्यूशन कैसे रिकग्नाइज होगी, क्योंकि जो सेवर स्केल में उसकी सैलरी बेसिक पे कम है, जो एट्थ में है उसकी उससे ज़्यादा है, और नाइन्थ में जो नाइन्थ स्केल में है उसकी उससे ज़्यादा. तो इन ऑर्डर टू डिटरमिन देयर कंट्रीब्यूशन दैट इज ओनली थ्रू देयर बेसिक सैलरी ऑर्गेनाइजेशन हैज़ डिटरमिन. सो वो सिर्फ बेसिक सैलरी पे ही फोकस करते हैं, वहाँ पर कंट्रीब्यूशन डिटरमिन होती है बाई द डिफरेंस इन बेसिक सैलरी. और यहाँ पे बेसिक सैलरी से अपार्ट उनको कुछ इंसेंटिव्स या कमीशंस अवार्ड की जाते हैं वेरिएबल पे सिस्टम में. वेल अंडर वेरिएबल पे सिस्टम अ पोर्शन ऑफ सम एम्प्लॉयज टोटल कंपनसेशन शुड बी कंटिजेंट ऑन परफॉर्मेंस. सो अ पोर्शन हो सकती है या कंप्लीट भी हो सकती है, बट इन ओनली सर्टन केसेस, नॉट इन ऑल द केसेस. वेरी फ्यू केसेस उसकी टोटल कमीशन हो सकती है. इन मेजॉरिटी ऑफ द केसेस अ पोर्शन ऑफ एम्प्लॉयज टोटल कंपनसेशन इज एक्चुअली बेस्ड ऑन देयर परफॉर्मेंस. और दूसरी साइड पे सर्विस लेवल सर्विस पे सिस्टम में क्या है, इट अपर्शनेट रिवॉर्ड्स बेस्ड ऑन इंडिविजुअल परफॉर्मेंस एंड इट कंसिडर टू बी डिवाइसिव. कि अगर हम उनको बेस करते हैं एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस की बेस पे, सो इट वुड बी एक्चुअली क्रिएटिंग अ रिफ्ट बिटवीन एम्प्लॉयज. एम्प्लॉयज वुड नॉट बी सीइंग इट अ फेयर प्रैक्टिस. एम्प्लॉयज वुड बी सीइंग दैट वी आर सीनियर एंड वी आर बीइंग एक्सप्लॉयटेड ऑन द इन द नेम ऑफ जूनियर एम्प्लॉयज हु हैव जस्ट जॉइंस दिस हैव जॉइंड ऑर्गेनाइजेशन जस्ट अ कपल ऑफ डेज बिफोर. तो इस तरह एक रिफ्ट क्रिएट होते हैं या डिवाइड क्रिएट होती है. सो वो कहते हैं कि हमें सीनियरिटी को देखना चाहिए, फोकस करना है सीनियरिटी को, और लोगों को रिवॉर्ड्स करने चाहिए ऑन द बेसिस ऑफ देयर बेसिक सैलरी ओनली. दैट इज डिटरमिन्ड ऑन देयर स्टे विद द ऑर्गेनाइजेशन आर देयर सीनियरिटी.
So this was a differentiating factor between variable pay system and service pay system. Variable pay system में basic salary से कुछ उनको compensation और incentive मिलते हैं, service pay system में सिर्फ उनको basic salary मिलती है और वो क्या कर base करती है on seniority or their level of service with the organization. So this was a comparison between variable pay and service pay system. Now what are the options or types of variable pay? Variable pay हम कैसे design कर सकते हैं? Basic salary तो हम design कर ली ना, अब variable pay कैसे design करेंगे? So it may be there are three different options, there are three different types of variable. One where we can actually link performance, link compensation with certain individual achievement, we call it individual incentives. Performance उसकी compensation को, incentive को, bonus को किसके साथ link करते? Individual performance के साथ, इसे हम कहते हैं individual incentive. Then there is another option. If we see that now organization is no more organization not going to base its work on individual work is based on team performance. So organization cannot go for individual incentive in this situation. So organization is required to adopt certain team or group incentives. So another option kya hai, team or group incentives. Or finally, if organization say that individual efforts or team efforts may go in different diverging directions, so organizations may adopt a third option, that is organization wide incentive. So here they compensation may be linked to certain organizational indicators, उसकी profitability, उसकी increase in market share, increase in sales revenue, cost of production, किसी भी चीज के साथ वो link कर सकते हैं. Here organizational जो indicators हैं वो determine करेंगे employees की variable pay. So these are three options, three types of variable pay on which we can decide. So within this lecture we are going to discuss only these individual incentives. So individual incentives ko hum discuss karna hai. These are the types of variable pay plans. So individual, group or team or organization wide hamare paas kaun se pay plans hain. Individual mein hamare paas piece rate hai, theek hai na, ye hamare sare hum aaj ke lecture mein discuss karenge. Isme sales commission hai, bonuses, स्पेशल रिकग्निशन है, सेफ्टी फॉर्स है एंड अटेंडेंस बोनसेस है. विद रिस्पेक्ट टू ग्रुप ऑफ टीम्स वी वुड डिस्कस गेन शेयरिंग, क्वालिटी इंप्रूवमेंट एंड कॉस्ट रिडक्शन. दीज आर ऑब्जेक्टिव्स टू बी अचीव्ड विद इन टीम्स. वेल देर आर सर्टन ऑर्गेनाइजेशन वाइड ऑब्जेक्टिव्स. प्रॉफिट शेयरिंग, जितना ज्यादा प्रॉफिट होगा वो क्या होगा, शेयर किया जाएगा. एम्प्लॉय की स्टॉक ऑप्शंस, their rights to purchase stock of the organization. Executive stock options to be purchased by the executives of the organization and deferred compensation. So these are various pay plans under these individual and three different types of variable pay. Individual ke, group ke or organization wide, different ye hamare paas pay plans available hain. So starting with this, here we are going to discuss what are the typical performance measures that we can use with respect to these individual incentive plans, group incentive plans and company wide incentive plans. वहाँ पे हमने plans देखे, यहाँ पे हम उसकी फिर देखने के measures क्या कर सकते हैं, different measures कौन सी होंगी. Individual incentives में हम quantity of work output measures कर सकते हैं, quantity of output. Apart from this, if we only focus quantity, then employees would be actually foregoing quality. So we may check quality of work output. If we are simply making employees to go for quality and quantity, then organization may forego certain safety standards, safety measures. So we have to also link their performance with respect to certain work safety records. Okay, lesser number of accidents would be rewarded. Drivers ko reward kiya jata hai ki ji, if you show no accident or no fine within a given time period, so you have achieved a work safety record. Or work attendance pe ho sakta hai ki ji, a person who shows no absence within a given time period would be given a reward. Theek hai na, ye different hamare individual incentive plans ho sakte hain.
उसकी परफॉर्मेंस मेजर, इंडिविजुअल इंसेंटिव्स के लिए परफॉर्मेंस मेजर्स, फिर ग्रुप इंसेंटिव प्लान्स के लिए परफॉर्मेंस मेजर्स क्या हो सकती हैं, वी में मेजर कस्टमर सेटिस्फेक्शन दैट इज एक्चुअली अ रिजल्ट ऑफ टीम एफर्ट, टीम एफर्ट जहाँ पे एक क्लाइंट को सर्व करना है एक टीम में, तो वहाँ कस्टमर सेटिस्फेक्शन हो सकती है, ये लो लेबर कॉस्ट सेविंग हो सकती है कि हाउ मच लेबर एक्चुअली इज गोइंग टू इनकर विद इन पर्टिकुलर टीम, सो इफ अ टीम एक्चुअली अचीव्स लोअर लेबर कॉस्ट देन दिस पर्सन दिस टीम हैज अचीव्ड अ प्री डिटरमिंड ऑब्जेक्टिव, सो दिस इज रिवॉर्डेड विद सर्टन इंसेंटिव और बोनस. मटेरियल कॉस्ट सेविंग हो सकती है कि कितनी कम मटेरियल वो यूज करते हैं, कॉस्ट सेविंग कितनी इन टर्म्स ऑफ रॉ मटेरियल्स, और रिडक्शन इन एक्सीडेंट विद रिस्पेक्ट टू सर्टन टीम्स हु आर वर्किंग ऑन डिफरेंट प्रोजेक्ट्स. अच्छा, कंपनी वाइड इंसेंटिव प्लान्स के लिए कौन सी परफॉर्मेंस मेजर्स यूज हो सकती हैं, हेयर वी कैन यूज कंपनी प्रॉफिट्स, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की, मार्केट शेयर हो सकती है, और कॉस्ट कंटेनमेंट कि कितनी कॉस्ट उन्होंने रिड्यूस की है. वी मे ऑल्सो गो फॉर सेल्स रेवेन्यू एज अ परफॉर्मेंस मेजर टू मेक कंटीजेंट सर्टन कंपनी वाइड इंसेंटिव प्लान. सो हेयर वी हैव डिस्कस डिफरेंट परफॉर्मेंस मेजर दैट वी कैन यूज अंडर डिफरेंट प्लान्स. इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान्स की क्या परफॉर्मेंस मेजर हो सकती है, ग्रुप इंसेंटिव प्लान्स की परफॉर्मेंस मेजर्स, एंड कंपनी वाइड इंसेंटिव प्लान्स की परफॉर्मेंस मेजर्स. नाउ वी आर टू डिस्कस द फैक्टर्स दैट अफेक्ट वेरिएबल पे प्लान. सो बिफोर अ कंपनी इज गोइंग टू अडॉप्ट अ वेरिएबल पे प्लान, सो वॉट आर द कंसिडरेशन for an effective variable plan, how we can ensure the success of a variable pay plan. So what should we be doing as manager HR or manager compensation, so what we should be doing or what step we should be taking before actually developing and implementing these variable pay plans. So we can discuss these factors along with three lines. First one is, does the plan fit the organization? So it seems very much important that our variable pay system should be able to link, should be able to make a very good fit of the behavior or performance indicator, performance measure that they are going to reward, and how much they are actually synchronized or in alignment with the organizational objectives. उसका फिट क्या ऑर्गन, जो प्लान हमने अपना वेरिएबल पे प्लान बनाया उसका ऑर्गेनाइजेशन में फिट कितना है. वेल दिस प्लान मस्ट बी लिंक टू ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स. सो ओवरऑल प्लान क्या है आपका, जिस आपने परफॉर्मेंस मेजर इंडिकेटर्स को या बिहेवियर को आपने रिकॉर्ड करना, टू हाउ मच एक्सटेंट दिस इज इन लाइन विद ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, सो यू आर टू एंश्योर इट. वेल you have to ensure that cost saving or additional revenue justify the incentive. So aapne ye bhi usme calculate karna before you are going to administer this variable pay system ki aap jitna zyada usse cost reduction ya sales revenue enhance karte hain to uski jo aapko cost padti additional cost padti hai in for running this variable pay system, so does this cost वेरिएबल पे सिस्टम की कॉस्ट उसको जस्टिफाई करती है द सेविंग इन टर्म्स ऑफ कॉस्ट रिडक्शन और एडिशनल रेवेन्यू इन टर्म्स ऑफ एनहेंस्ड सेल्स. तो आपने ये भी देखना है कि आपके जो प्लान है इट जस्टिफाई इट्स कॉस्ट. देन योर प्लान मस्ट बी कंसिस्टेंट विद द ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर. तो आपने कहाँ पे वो प्लान करना है, यू शुड बी टेकिंग केयर ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर. So if an organization that is following a team approach, you cannot introduce a plan that is focusing on individual incentives, or jahan pe individual incentives hai wahan pe aap team performance nahi leke aayenge. So your culture should be, your plan should be highly consistent with the organizational culture. Second, you have to ensure that does the plan encourage the desired behavior. तो आपने जो बिहेवियर आइडेंटिफाई किए हैं, क्या आपका प्लान उन डिजायर्ड बिहेवियर को एनकरेज या मोटिवेट करता है या उसको बिल्कुल टच ही नहीं कर रहा है. सो हाउ यू वुड बी मेकिंग इट इफेक्टिव. हेयर एम्प्लॉइज वी कैन सी दैट एम्प्लॉइज टेंड टू प्रोड्यूस व्हाट इज मेजर्ड एंड रिवॉर्डेड. तो एम्प्लॉइज वही करेंगे जो आप मेजर करेंगे और रिवॉर्ड करेंगे.
ठीक है ना, अगर आपने उसको मेजर करना शुरू किया हाउ मैनी कस्टमर्स डू यू इंटरेक्ट इन अ डे, तो वो डिफरेंट कस्टमर से इंटरेक्ट करते रहेंगे, डिफरेंट कस्टमर्स को विजिट करते रहेंगे, दे वॉन्ट बी फोकसिंग ऑन मेकिंग सेल्स. अगर आपने कह दिया कि जो हाउ मैनी सेल्स यू मेक, सो दे मे बी डाइवर्टिंग देयर एफर्ट्स ऑन मेकिंग सेल्स, दे वॉन्ट बी गोइंग टू सेटिस्फाई द कस्टमर्स. ठीक है, आपने कस्टमर सेटिस्फेक्शन चले गए तो वो किसी और चीज को, तो जो चीज आप मेयर करेंगे रिवॉर्ड करेंगे, एम्प्लॉयज आर सर्टनली गोइंग टू डू, आर गोइंग टू एग्जर्ट देयर एफर्ट्स इन दैट डायरेक्शन. इन ऑर्डर टू लिंक और इन ऑर्डर टू एनकरेज डिजायर्ड बिहेवियर, यू आर टू एक्चुअली शो एम्प्लॉयज दैट देयर एग्जिस्ट अ लिंक बिटवीन देयर बिहेवियर्स एंड देयर वेरिएबल पे. तो आपने एक लिंक दिखाना है कि आपका वेरिएबल पे है, दैट इज डायरेक्टली गोइंग टू बी ट्रांसलेटेड इनटू योर वेरिएबल पे. आप जैसे ही ये काम करेंगे आपको इसका रिवॉर्ड इंसेंटिव या बोनस की शक्ल में मिलेगा. क्लियर? देन इन ऑर्डर टू मेक प्लान, इन ऑर्डर टू एनकरेज डिजायर्ड बिहेवियर, ऑर्गेनाइजेशन मस्ट मेक श्योर दैट वॉट इज बींग रिवॉर्डेड लीड्स टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव. तो आप जो चीज रिवॉर्ड कर रहे हैं वो एक्चुअली उस चीज को लीड कर रहा है टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव. सो इफ यू हैव एक्चुअली फोकस्ड एज स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव दैट यू आर गोइंग टू एनहेंस कस्टमर सेटिस्फेक्शन, यू आर गोइंग टू अचीव एन एक्सीलेंट लेवल ऑफ कस्टमर सर्विस, सो यू कैन नॉट एक्चुअली फोकस ऑन इंक्रीजिंग सेल्स. यू आर टू फोकस ऑन कस्टमर सर्विस, you have to focus on customer satisfaction. तो आपके जो बिहेवियर जिनको आपने टारगेट कर लिया है, whether these behavior would be leading to achievement of your organizational objectives, so you should be very much sure about it. Then the way you actually identify performance indicator, performance measure, जो हमने पिछली स्लाइड में भी पढ़ा कि जो डिफरेंट परफॉर्मेंस मेजर हम यूज करते हैं, these employee performance measures must render itself measurable. जो आपने indicators identify किए हैं ये measurable हों, ये ना हो कि आप measure कैसे करें customer satisfaction को या level of customer service को कैसे measure करेंगे. It becomes difficult or it involves some subjective assessment. Well, to measure enhancement or increase in profitability or reduction in cost or reduction in absenteeism or reduction in level of accident, it's very easy. So the performance measure that you identify should be very easily measurable. So aapne in order to be clear, in order to be transparent, you have to adopt performance measure that are very easy to measure. Then you are to actually use multiple measures, because it would help assure that various performance dimensions are not omitted. तो आपने आपके जो टेली सेल्स फोर्स है, जो आपके कॉल सेंटर की सेल्स फोर्स है, तो आप सिंपल उसको इस तरह नहीं असेस कर रहे हैं हाउ मैनी कॉल्स यू रिसीव. एक्चुअली यू आर टू टेक अडॉप्ट क्राइटेरिया दैट इज बेस्ड ऑन मल्टीपल डायमेंशंस, नंबर ऑफ कॉल्स रिसीव्ड, कस्टमर सेटिस्फेक्शन, नंबर ऑफ सेल्स मेड आफ्टर, कितने ज्यादा रिपीट परचेजेस, कितनी इस तरह वेरियस क्राइटेरिया बना के मैयर करें, सो दैट नो एस्पेक्ट ऑफ परफॉर्मेंस इज ओमिटेड. आप डायमेंशंस उसके ज्यादा रखें सो दैट कोई भी चीज आप इग्नोर करेंगे तो एम्प्लॉयज उस चीज को इग्नोर कर देंगे, फॉरगो करेंगे. सो द डायमेंशन दैट वुड इनको इग्नोर वुड बी सिंपली गॉन आउट ऑफ द माइंड ऑफ एम्प्लॉयज. अच्छा, इसका थर्ड जो एरिया है दैट वुड बी एक्चुअली इंश्योरिंग द सक्सेस ऑफ वेरिएबल प्लान इज दैट इज द प्लान बीइंग एडमिनिस्ट्रेट प्रॉपरली. सो आपने बहुत अच्छा प्लान बना लिया है, ये फिट भी ऑर्गेनाइजेशन में, एनकरेज कर रहा डिजायर्ड बिहेवियर, बट अंटिल अनलेस यू एडमिनिस्टर इट प्रॉपरली इट वॉन्ट बी एबल टू अचीव इट्स सेट ऑब्जेक्टिव्स. So communication of a variable pay plan to employee is very much important. So you are to actually make them clear that how this plan actually works. Aapki jo variable pay hai wo kaise calculate hogi, kis time pe aapko milegi,
किन डायमेंशन को हमने फोकस किया हो, ये सारा प्लान बहुत क्लियर होना चाहिए ना। ये प्लान बहुत ज़्यादा सिंपल होना चाहिए कि इट्स नो मोर हैज़ अ पोटेंशियल टू मोटिवेट एस एम्प्लाई, नीदर दिस प्लान शुड बी कम्प्लेक्स दैट एम्प्लाइज आर अनएबल टू अंडरस्टैंड द डायनेमिक्स आर कम्प्लेक्सिटीज ऑफ द प्लान। तो इसे ज़रा बैलेंस किस्म का होना चाहिए और इसमें कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट, यू हैव टू कम्युनिकेट दिस प्लान इन अ क्लियर वे टू योर एम्प्लाइज। Well, the more complicated a plan is, the more difficult it will be to communicate. ठीक है ना, तो जितने ज्यादा मुश्किल होगा उतनी ज्यादा इसकी कम्युनिकेशन मुश्किल होगी। पीपल वोंट बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट हाउ दिस प्लान एक्चुअली वर्क्स, हमारी सैलरी कैसे डिटरमिन होगी, दे वोंट बी एबल टू अंडरस्टैंड इन अ क्लियर वे। Well, you have to clearly reflect that how much is paid to employees separate from their base pay. आपने एक क्लियर करना है एम्प्लॉयज को कि जी आपके वो इंसेंटिव्स कैसे कैलकुलेट होते हैं, आपकी वेरिएबल पे कैसे कैलकुलेट होती है और हाउ योर बेस पे इज सेपरेट। आपको इतनी तो मिलनी मिलनी है, ठीक है ना, फॉर अ सेल्स पर्सन इन अ डिस्ट्रीब्यूशन आउटलेट, जो उसका एक कह लें कि शोरूम होता है टोयोटा का या सुजुकी या होंडा का, तो उसमें जो एम्प्लॉयज हैं हु आर इन द सेल्स डिपार्टमेंट शुड बी इंश्योर दैट यू आर टू रिसीव 25,000 as base salary. Well, apart from this base salary, you would be receiving additional 5,000 for selling each car. So within a month, आपकी 25,000 ये basic है और जितनी ज़्यादा आप car sell करें उसको multiply करते जाएं 5,000 से, वो आपका incentive हो जाएगा। So very clear cut आपने उसे बताना है plan, और ये भी clear करना कि how it is separate from your basic salary. So if you won't be able to make it communicate, make your employees understandable regarding its basic salary, basic pay component and variable component, employee won't be able to understand and you won't be able to ensure the effectiveness or success of this pay system. Well, this plan should consistently reflect technological and organizational conditions. So aapka plan is tarah ka ho ki it is actually taking into account all the technological advancement. So you should not be making any plan whereby you are actually encouraging to sell certain products who are high in demand. Rather, you should be actually deciding variable pay on selling products that are low in demand. तो जो hot selling demands हैं वो तो हर कोई सेल कर लेगा। आपने किस चीज़ पे एडमिनिस्टर करना है ये वेरिएबल पे प्लान, जो पुरानी प्रोडक्ट्स हैं, आउटडेटेड हैं, आउट ऑफ फैशन है, उन पे लगाना है आपने वेरिएबल पे प्लान, जो बिल्कुल नई चीज़ है वो नहीं। या ये भी हो सकता है कि जी जो आप प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल इट मे बी अ न्यू वैक्सीन, सो यू मे एक्चुअली एडमिनिस्टर अ वेरिएबल पे प्लान ऑन द सेल्स ऑफ अ न्यू वैक्सीन, ऑन द सेल्स ऑफ अ न्यू प्रोडक्ट। So your plan should be consistently reflect technological or organizational condition that in which way your organization is going to go. So these are the few factors that actually determine the success or effectiveness of a variable pay plan. Now we are going to discuss what are individual incentive programs, individual incentive plans, and where we can actually administer, or where we can take the option of individual incentives, or what are the conditions that are necessary to implement individual incentive plans. So we can only administer or implement individual incentive plans where identification of individual performance is possible. So for certain organizations or for certain groups, if it's possible to identify individual performance of each and every employee, if we can determine individual employee performance level, then we can start this individual incentive plan. Otherwise, this is no more an option. Second condition to administer or start this individual incentive plan, that there is independent work is actually performed within that organization. So jo sales ki jobs hoti hain, कार सेल्स करने की, इंश्योरेंस सेल्स करने की, क्रेडिट कार्ड सेल करने की, फार्मा की प्रोडक्ट सेल करने की, दीज आर जॉब्स दैट इन्वॉल्व इंडिपेंडेंट वर्क, टीम वर्क तो इसमें नहीं है ना। सो वी कैन एडमिनिस्टर इंडिविजुअल इंसेंटिव्स फॉर दीज जॉब्स। सो
wherever individual work is involved, we can administer individual incentives. तो अगर काम टीम में होता है, जैसे ऐड डेवलप करना टीम्स में होता है, ठीक है, फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाना टीम में होगा, सर्वे कंडक्ट करना टीम में होगा, सो वी कैन नॉट एडमिनिस्टर इंडिविजुअल इंसेंटिव्स फॉर दोज वर्क सिचुएशंस. देन वेयर वी कैन एक्चुअली स्टार्ट दिस इंडिविजुअल इंसेंटिव वेयर इंडिविजुअल कंपेटिटिवनेस इज डिजायर्ड. ठीक है ना, तो जो सेल्स की जॉब्स हैं, फार्मा सेल्स है या इंश्योरेंस सेल्स हैं या आप कहें क्रेडिट कार्ड सेल्स हैं, तो इसमें इंडिविजुअल कंपेटिटिवनेस इज डिजायर्ड. सो द मोर अ पर्सन सेल्स इन दर एरिया द मोर इट्स बेटर. ठीक है ना, तो यहाँ पे कंपेटिटिवनेस डिजायर्ड है, लेकिन किसी सर्वे में, किसी एड की डेवलपमेंट में या प्रोडक्ट डेवलपमेंट में या फाइनेंशियल जो बैलेंस शीट प्रिपेयर करना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना है, उसमें जो टीम में काम है, तो वहाँ पे कंपेटिटिवनेस डिजायर्ड नहीं है. सो फॉर दीज वर्क सिचुएशन वी कैन नॉट इम्प्लीमेंट इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान्स. वेल द फोर्थ कंडीशन इज दैट वी कैन इम्प्लीमेंट ओनली इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान्स वेयर इंडिविजुअलिज्म इज स्ट्रेस्ड इन ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर. सो ऑर्गेनाइजेशन कल्चर हम कहते हैं कि जो वेस्ट का है वो बेस करता है इंडिविजुअलिज्म के, हर बंदा अपने गोल्स परस्यू कर रहा है. जो एशियन कल्चर है वहाँ पे क्या होता है, ग्रुप गोल्स होते हैं, हम अपने जॉब्स करते हैं, हम अपने कैरियर बनाते हैं, हम दूसरी चीज़ें परस्यू करते हैं, बिजनेस बनाते हैं सिंपल फॉर टू प्रोवाइड सब्सिस्टेंस टू आवर फैमिलीज. वेस्ट में फैमिलीज को फोकस नहीं किया जाता, इंडिविजुअल को फोकस या सिंपल न्यूक्लियर फैमिली को, हस्बैंड वाइफ इतना फोकस किया जाता है. यहाँ पे हमारे फोकस किया जाता है एक्सटेंडेड फैमिलीज को, पेरेंट्स, बच्चे, ग्रैंड चिल्ड्रन, आंट्स, अंकल, सारी चीज़ों को मिला के चलते हैं. तो दिस इज एप्लीकेबल फेयर इंडिविजुअलिज्म इज अ ट्रेट विद इन ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर. और जहाँ पे इंडिविजुअलिज्म नहीं है, ग्रुप गोल्स हैं, ग्रुप बिहेवियर इज एनकरेज, so we cannot implement individual incentives in that organization. So simply we can take the example of product development department, or we can take the example of certain ad development creative agencies jo hoti hain, jo ad develop karti hain, to wahan pe kyunki team work hota hai, so individualism is not stressed. So here we cannot, we can say that organizational culture is based on collective goals, so we cannot administer individual incentives in that organization. सो वट आर द ऑप्शन आर टाइप्स ऑफ इंडिविजुअल इंसेंटिव, इसमें पीस रेट हम डिस्कस करेंगे, बोनसेस डिस्कस करेंगे और स्पेशल इंसेंटिव प्रोग्राम्स डिस्कस करेंगे. सो स्टार्टिंग विद दिस पीस रेट सिस्टम, पीस रेट सिस्टम एक्चुअली कैलकुलेट्स वेरिएबल पे ऑन द बेसिस ऑफ हाउ मेनी नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स अ पर्टिकुलर पर्सन हैज प्रोड्यूस्ड आर हैज सोल्ड आर हैज इंस्पेक्टेड. तो कितने ज़्यादा उसने काम किया, चीज़ें प्रोसेस की हैं, बिल्स क्लियर किए हैं, बिल्स कलेक्ट किए हैं, कितने प्रोडक्ट्स हमने सेल किए हैं, उसके बेस पे ये पीस रेट सिस्टम होता है. सिंपल, जितना ज़्यादा आपने काम किया उतना ज़्यादा आपकी परफॉर्मेंस. सो दिस इज़ पॉसिबल ओनली फॉर अ सर्टन जॉब्स, प्रोडक्शन जॉब्स के लिए पॉसिबल है, ये आपके सेल्स की जॉब्स के लिए पॉसिबल है और सर्टन क्लरिकल जॉब्स के लिए पॉसिबल. आप देख सकते हैं इसने कितने ये इन्वाइसेस प्रोसेस किए हैं, कितने ये बिल क्लियर किए हैं, कितने बिल कलेक्ट किए हैं, उसके लिए पॉसिबल है ये पीस रेट सिस्टम. वेल फॉर सर्टन एडमिनिस्ट्रेटिव और सर्टन मैनेजरियल जॉब्स, प्रोफेशनल जॉब्स के लिए पीस रेट सिस्टम पॉसिबल नहीं है, लोअर लेवल जॉब्स के लिए ये पॉसिबल है. देर आर टू डिफरेंट ऑप्शंस विद इन दिस पीस रेट सिस्टम. वन इज स्ट्रेट पीस रेट सिस्टम, इसमें क्या है, वेजेस आर डिटरमिन्ड बाय मल्टीप्लाइंग द नंबर ऑफ पीसेस प्रोड्यूस्ड बाय द पीस रेट ऑफ वन यूनिट. सो उसमें सिंपल डिटरमिन किया एक प्रोडक्ट बनाने के 100 रुपीज, सो इफ यू प्रोड्यूस 10 प्रोडक्ट्स 1000, इफ यू प्रोड्यूस 15 प्रोडक्ट्स 1500, इफ यू प्रोड्यूस 5 प्रोडक्ट्स 500. स्टैंडर्ड पीस रेट सिस्टम, स्टैंडर्ड, नो मैटर हाउ मैनी नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स यू प्रोड्यूस वुड बी गेटिंग इट मल्टीप्लाइड बाय द सेम रेट. आप 10 बनाते हैं, 100 बनाते हैं, 200 बनाते हैं, आपको सेम रेट से मिलेगा. बट इन सर्टन कंडीशंस इफ टाइम इज इम्पॉर्टेंट, इफ ऑर्गेनाइजेशन इज टू एक्चुअल मीट अ डेडलाइन, ऑर्डर उसे प्लेस हुआ बड़ा ऑर्डर और उसने वो ऑर्डर प्रोवाइड करना, सो ऑर्गेनाइजेशन में एक्चुअली मोटिवेटेड सप्लायर्स टू वर्क ऑन अ फास्ट पेस. तो इसमें क्या है, डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम वो अडॉप्ट कर लेते. हेयर एम्प्लॉयज आर पेड 1 piece rate for units produced up to a standard output.
and a higher piece rate wage for unit produced over the standard. तो आप एक स्टैंडर्ड सेट कर लेते हैं कि इफ यू प्रोड्यूस 10 यूनिट्स, आप अप टू 10 यूनिट्स प्रोड्यूस करते हैं तो आपका क्या है रेट है जी 100. सो अगर आप 10 बनाते हैं तो आपको 1000 मिल जाता है. लेकिन ये क्या है स्ट्रेट रेट, जो आपका डिफरेंशियल पीस रेट है उसमें आप डिसाइड करते हैं कि अप टू 10 आपका पीस रेट है 100 और मोर देन 10 आपका पीस रेट हो जाएगा जी 150. ठीक है. सो इफ यू प्रोड्यूस 15 प्रोडक्ट्स, सो 10 के लिए 100 के हिसाब से 1000 हो जाएगा. फॉर एडिशनल आपने फिर मल्टीप्लाई किससे करना है 150. सो दिस वुड बी 750. सो टोटल इट बिकम्स 1750. और इसी 15 यूनिट्स को अगर हम स्ट्रेट जो पीस रेट सिस्टम है उसे अप्लाई करते हैं तो इसकी सैलरी क्या होगी 1500. सो हेयर बाय अडॉप्टिंग दिस सॉर्ट ऑफ अरेंजमेंट ऑर्गेनाइजेशन एक्चुअली इंड्यूस इट्स एम्प्लॉय टू वर्क हार्डर और टू वर्क मोर विद इन अ गिवन टाइम पीरियड सो दैट दे कैन मीट इट्स प्रोडक्शन डेडलाइंस. सो दिस वॉज पीस रेट सिस्टम. अनदर ऑप्शन दैट वुड रिवॉर्ड इंडिविजुअल परफॉर्मेंस वुड बी बोनसेस. Well, actually, bonus is a one-time payment that doesn't become part of employee's base pay. So, actually, वो जो incentive है, जो piece rate है, वो भी उसका base pay में नहीं है, वो भी one-time payment है. लेकिन उसमें आप एक rate use करते हैं, उसको calculate करने के लिए उसका incentive. लेकिन यहाँ पे उसको bonus है, जो एक lump sum payment में उसे मिल सकता है. Well, this can be used to compensate for contributing. किस सिचुएशन में हो सकता है for contributing new ideas, developing skills, or obtaining professional certification. So, bonus क्या है? It's different from the piece rate system because it is for certain lower level of jobs, worker jobs, laborers jobs के लिए हैं, production jobs के लिए हैं. Piece rate system. Bonus क्या है? For certain higher level jobs, professional jobs के लिए. Because there it can actually identify your contribution in terms of new ideas, developing your skills. Agar aap koi naya skill, how to prepare reports, how to actually calculate tax, how to make an order report. So, ye agar aap skill seek ke aate hain, so it may be acknowledged by the way of administering a bonus. Aapko bonus mil jayega. It may be certain fixed amount, 50,000. It may be less than it, something else. This bonus may be made contingent on obtaining professional certifications. आपने कोई MBA की degree कर ली है, engineering की degree कर ली है, कोई marketing का diploma कर लिया, so it may be acknowledged by the way of administering certain bonuses. अच्छा, a bonus can recognize performance by an employee, टीम और एंटायर ऑर्गेनाइजेशन. तो ये किसी भी लेवल पे हो सकता है. बोनस प्लान्स मस्ट बी डिस्क्राइब्ड इन राइटिंग. सो जस्ट बिकॉज दिस इंडिविजुअल वेरिएबल पे प्लान्स शुड बी कम्युनिकेट टू द एम्प्लॉयज. सो सेम इज अ केस विद बोनसेस दैट दे शुड बी प्रोवाइडेड इन रिटन दैट हाउ बोनसेस वुड बी डिटरमिंड सो दैट एम्प्लॉयज कुड डाइवर्ट देयर अटेंशन इन दैट डायरेक्शन. तो पहले से उनको पता होगा सो दे मे बी एक्चुअली परस्यूइंग देयर गोल्स इन दैट डायरेक्शन दैट यू हैव आइडेंटिफाइड. सो बोनस इज एक्चुअली डिफरेंट फ्रॉम द पीस रेट सिस्टम बिकॉज इट इज इम्प्लीमेंटेड आर मेड कंटिजेंट फॉर सर्टन हायर लेवल जॉब्स, प्रोफेशनल जॉब्स के लिए हम करते हैं. थर्ड ऑप्शन रिगार्डिंग इंडिविजुअल इंसेंटिव, स्पेशल इंसेंटिव प्रोग्राम्स. Here, it's usually incentive program. It's usually focus on rewarding high performing individuals. So, special incentive program, जो है ना individuals पे particular focus है. Bonus को हमने कहा ना कि हर जगह पे focus हो सकता है. लेकिन ये special incentive programs are exclusively to identify high performing individuals. There are various options with respect to this special incentive programs where we can see awards. So, awards क्या है? This may be cash. कैश प्राइजेस, मर्चेंडाइज हो सकता है, ट्रैवल हो सकता है आपके लिए स्पेशल कोई ट्रैवल रिकग्निशन के इफ़ यू अचीव दिस लेवल ऑफ परफॉर्मेंस देन यू मे बी यू वुड बी सिलेक्टेड फॉर अ ट्रिप टू अमेरिका, टू कायरो, टू हवाई. इस तरह
उनको इंड्यूसमेंट की जाती है, उनको मोटिवेट किया जाता है बाई अवार्डिंग सर्टन अवार्ड्स। तो ये कैश में हो सकते हैं, मर्चेंडाइज में हो सकते हैं या ट्रैवल में हो सकते हैं। वेल यू आर टू एक्चुअली मेक कंटिजेंट आर यू आर टू डिसाइड दिस टाइप ऑफ अवार्ड्स बेस्ड अपॉन देयर लेवल ऑफ नीड्स आर बेस्ड अपॉन देयर मोटिव्स, कि क्या आपने उसको कैश के थ्रू मोटिवेट करना है, कोई सर्टन आपने उसे यूनिक प्राइस के थ्रू मोटिवेट करना है, क्या आपने उसे ट्रैवल ग्रांट के थ्रू मोटिवेट करना है, किस तरह मोटिवेट करना है। वी हैव सीन सर्टन रिकग्निशन अवार्ड्स, दीज आर स्पेशल इंसेंटिव प्रोग्राम्स एंड दीज आर प्रेजेंट इन सर्टन सर्विस इंडस्ट्रीज, होटल, रेस्टोरेंट और टेलीकम्युनिकेशन, बैंक्स में क्या होता है कि एम्प्लॉय ऑफ द ईयर, एम्प्लॉय ऑफ द मंथ, बेस्ट सेल्स पर्सन ऑफ द मंथ, सेल्स पर्सन ऑफ द वीक। सो इन ऑर्डर टू एनहेंस आर इन ऑर्डर टू मोटिवेट देयर परफॉर्मेंस दे मेक कंटिजेंट सर्टन रिकग्निशन अवार्ड। सो दिस इज रिकग्निशन ऑफ इंडिविजुअल फॉर देयर परफॉर्मेंस आर सर्विस टू कस्टमर्स इन एरियाज टारगेटेड बाय द फर्म। तो जिस एरिया में आपने टारगेट किया उस एरिया में जब वो दिखाएंगे देयर सर्विसेज टू कस्टमर्स, सो यू कैन actually award certain recognition awards. These recognition awards work best when they recognize specific efforts and activities targeted by the organization as important. So, four areas which organization identify ki hai that we are to actually differentiate ourselves within these criteria or within these determinants, then these recognition awards work best, produce best performance. So, customer service aapne identify ki hui hai, आपने कस्टमर सेटिस्फैक्शन आइडेंटिफाई की हुई है, आपने एक्सलेंट कस्टमर एक्सलेंट सर्विस आइडेंटिफाई की हुई है, तो जो भी आपने किया जो डिजायर्ड बिहेवियर आप अचीव करना चाहते हैं, सो इफ दीज रिकग्निशन अवार्ड्स आर लिंक्ड टू दोज बिहेवियर देन यू मे अचीव बेस्ट रिजल्ट्स फॉर द परफॉर्मेंस ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन। हेयर इन ऑर्डर टू डिटरमिन दिस रिकग्निशन अवार्ड्स ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया शुड बी यूज्ड टू सिलेक्ट अवार्ड विनर्स, as it would be more likely to be seen as rewarding performance than favoritism. तो आप ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया सेट करें कि इसमें आप ये चीज़ें देखेंगे, आपकी कस्टमर रेटिंग आपकी चेक होगी, आपके नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन चेक होगी, आपकी रिपीट परचेजेस चेक होगी, रिपीट विजिट्स चेक होगी। तो इस बाई अडोप्टिंग एन ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया यू कैन एक्चुअली मेक दिस अवार्ड ऑफ स्पेशल रिकग्निशन मोर ऑब्जेक्टिव आर ट्रांसपेरेंट। ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया आप लेंगे तो लोग इसे परसीव करेंगे दैट इट इज फेयर, इट इज जस्टिफाइड। अगर आपका इस तरह हुआ कि जी देर इज सम इन्वॉल्व सम सब्जेक्टिविटी, सो हाउ मैटर यू आर ऑब्जेक्टिव इन डिटर्मिनिंग दिस स्पेशल रिकग्निशन अवार्ड्स, पीपल वुड बी टेकिंग इट एज फेवरेटिज्म, के जी अपने जो बॉस के करीबी थे उनको ही दे दिया, हमें तो मिला नहीं है। सो रिकग्निशन अवार्ड्स के लिए आपके पास ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया होना बहुत ज़रूरी है। देन वी कैन सी सर्टन सर्विस अवार्ड्स, तो ये हम देखते हैं कि जी दिस एम्प्लॉयर हैज कंप्लीटेड 5 ईयर ऑफ सर्विस विद दिस ऑर्गेनाइजेशन, 10 ईयर्स ऑफ सर्विस, इसके 25 साल हो गए हैं, ये क्या है जी सर्विस अवार्ड्स हैं। एक्चुअली दीज इसका बेसिक पर्पस ये शो किया जाता है कि दे वी आर गोइंग टू रिकॉग्नाइज देयर परफॉर्मेंस, बट एक्चुअली दे डोंट रिकॉग्नाइज परफॉर्मेंस, दे डू रिकॉग्नाइज देयर लेंथ ऑफ सर्विस। तो बेसिकली इसका एम शो किया जाता है कि हम परफॉर्मेंस पे फोकस करते हैं लेकिन ये सर्विस पे फोकस होता है, इसे हम सर्विस अवार्ड करते हैं। सो दीज आर अवार्ड्स टू एम्प्लॉयज फॉर लेंथी सर्विस विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन, लेंथ ऑफ सर्विस पे अवार्ड होता है लेकिन शो ये किया जाता है कि ये परफॉर्मेंस अवार्ड्स हैं। नाउ we are going to see that how we can administer these individual incentives within sales situation, pharmaceutical sales hai ya koi aur bank ke product sales hai, bank ke business leke aana hai, retail sales hai, to different sales ke liye hum ye individual incentives program use kar sakte hain, iska typical phenomena hai sales department ke liye, to hum yahan pe discuss karte hain ki how to measure sales performance and what are the options for administering this variable or incentive pay plan. अच्छा इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर टू मेजर सेल्स परफॉर्मेंस। अब सेल्स परफॉर्मेंस कैसे मेजर होती है, इट वेरीज फ्रॉम सिचुएशन टू सिचुएशन, ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन, लेवल टू लेवल, ठीक है ना।
और वी आर टू एस्टैब्लिश क्लियर परफॉर्मेंस क्राइटेरिया. तो इसके लिए कंडीशन क्या है, परफॉर्मेंस क्राइटेरिया शुड बी वेरी मच क्लियर, क्लियर परफॉर्मेंस क्राइटेरिया इसमें. नो वी आर टू सी दिस, दिस डायग्राम शोज दैट व्हाट आर डिफरेंट परफॉर्मेंस क्राइटेरिया दैट आर बीइंग यूज्ड बाय डिफरेंट ऑर्गन. दीज आर इन टर्म्स ऑफ इट्स इट्स यूजेज, इन टर्म्स ऑफ यूजेज. तो जो हाईएस्ट यूज होता है सेल्स क्राइटेरिया, परफॉर्मेंस क्राइटेरिया टू मेजर द परफॉर्मेंस ऑफ सेल्स पीपल इज सेल्स रिलेटिव टू कोटा. उसका ऑब्जेक्टिव कितना सेट हुआ था, 20,000 केसेस ऑफ एनी बेवरेज. तो उसने अचीव कितना किया, 19,000 किया है, 21,000 किया है, 22,500 केसेस उसने सेल किए हैं. तो कितना सेल्स रिलेटिव टू कोटा, दिस कैन बी वन परफॉर्मेंस क्राइटेरिया. अनदर कैन बी सेल्स रिलेटिव टू अदर सेल्स पीपल. सो दिस इज अ मोर कंजर्वेटिव मेजर एंड एक्चुअली टेक्स इन टू काउंट द मार्केट फोर्सेज. तो अगर मार्केट में एक स्लंप आ गया है तो सबकी सेल्स अफेक्ट, अगर मार्केट में बूम है तो सबकी सेल्स अप जा रही हैं. सो वी कैन एक्चुअली चेक टेक इन टू काउंट this effect from market by taking another measure that we call sales relative to other people. तो इसमें हम देख सकते हैं कि दूसरे लोगों की sales पे क्या असर है और इसकी sales पे क्या असर है. Then we can take another performance measure that is sales from new customer. तो if an organization focuses on making new customers then they would be setting these targets. अगर इतना important नहीं है नए customer बनाना और यही important है to retain and keep existing customers, then organization would be certainly going for other performance criteria. Or usme ek in another situation, if organization has developed a new plan, a new product, or it continuously develops new products, jo progressive organizations hoti hain, wo General Electric, Intel, Procter & Gamble, ye rozana inke naye products aa rahe hote hain, 3M. So ye they may focus are they may actually going to measure the performance by checking their efforts in terms of new product sales. So aapki puri jo sales hai usme new product sales kitni hai, to isme wo identify karte hain ki ji new products kaun si hai, the products that have been introduced within last year. To within jo uske introduction product hua wo ek इसी साल में हो, उसको साल से ज़्यादा ना हो गया, उसे वो न्यू या कोई भी इस तरह मेजर ले सकते हैं. न्यू प्रोडक्ट सेल्स के थ्रू मेजर करते हैं उसकी परफॉर्मेंस. देन दे मे एक्चुअली चेक द परफॉर्मेंस ऑफ देयर सेल्स पीपल बाय इन टर्म्स ऑफ कंट्रोल ऑफ सेल्स एक्सपेंस. के सेल्स एक्सपेंस क्या है, एक बंदा पर प्रोडक्ट जो उसका है उसका एक्सपेंस है वो है जी 500 रुपी, एक और बंदे का क्या है 700 रुपी, एक बंदा है जो वही प्रोडक्ट सेल करता है विद 350 रुपीज. तो ये क्या है, इट शोज सर्टन एफर्ट्स ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन बाय इफ दिस ऑर्गेनाइजेशन टेक दिस अडॉप्ट दिस क्राइटेरिया कंट्रोल ऑफ सेल्स एक्सपेंस दैट दिस ऑर्गेनाइजेशन गोइंग टू हैव गोइंग टू गो इन टू द डायरेक्शन ऑफ कॉस्ट कटिंग और कॉस्ट लीडरशिप, उस तरफ जा रही है. और अनदर क्राइटेरिया मे बी यूज एज रिटेनिंग अकाउंट्स, आप अपने साथ अपने अकाउंट्स रिटेन करें. तो ये जो कैश कॉस्ट किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है जो अपनी मेच्योरिटी को पहुंच चुकी है, वो ऑर्गेनाइजेशन अपने अकाउंट्स को रिटेन करने पे चली जाती है. देन अनदर क्राइटेरिया मे बी यूज कस्टमर सेटिस्फेक्शन. सो हियर यू सी दैट सब्जेक्टिव क्राइटेरिया इज कस्टमर सेटिस्फेक्शन एंड इट इज एट द बॉटम ऑफ दिस इन्वर्टेड पिरामिड. के द लीस्ट यूज क्राइटेरिया है टू मेजर परफॉर्मेंस ऑफ सेल्स पीपल इज कस्टमर सेटिस्फेक्शन, और हाइएस्ट क्या है जी सेल्स रिलेटिव टू कोटा. सो दीज आर वेरियस परफॉर्मेंस मेजर्स अवेलेबल टू मेजर द परफॉर्मेंस ऑफ सेल्स पीपल. अच्छा, नेक्स्ट इसमें जी इसी टॉपिक में हम देखते हैं सेल्स कंपनसेशन प्लान्स किस किस्म के हो सकते हैं. सो देर आर बेसिकली 5 डिफरेंट ऑप्शन. वन इज जी सैलरी ओनली. So here all compensation is based as a base wage with no incentive. तो सारी इसकी basic salary है. तो ये कहाँ पे होगा, if an organization emphasizes serving and retaining existing accounts. अगर उसने retain करने या serve करने existing accounts, वो कहेगी आप सिर्फ basic salary पे हैं, आपने किसी को कह ले कि बहुत ज़्यादा hard selling नहीं करनी, ठीक है.
Well, this salary only plan may be used to protect the salary of new sales representative. तो जो एक नए इंडक्टीज होते हैं ऑर्गेनाइजेशन में, तो उनके लिए सैलरी ओनली प्लान हो सकता है, बिकॉज नाउ दे आर टू लर्न हाउ टू मेक सेल्स. सो फॉर अ सर्टन पीरियड ऑफ टाइम दे आर प्लेस्ड ऑन दिस प्लान, सैलरी ओनली प्लान. और यूजली इट मे रिमेन विद इन प्रोबेशन पीरियड, इट मे लास्ट फॉर 6 months आर एन ईयर. अच्छा, दिस सैलरी प्लान मे बी यूज फॉर सेल्स पीपल हु वॉन्ट एक्सट्रिंसिक रिवॉर्ड्स फंक्शन लेस इफेक्टिव इन सैलरी ओनली प्लान. Then we may go for salary. Another option is salary plus bonus plan. इसमें क्या है जी, सैलरी है और उसके ऊपर कुछ बोनस है. सो दिस प्लान ऑफर्स अ सेट सैलरी दैट इज कपल्ड विद अ बोनस. तो सैलरी फिक्स है और उसमें एक खास लेवल को परफॉर्मेंस दिखाएगा तो उसे लंप सम में एक बोनस मिल जाएगा. सैलरी उसकी फिक्स है, लेट्स से 20,000, और उसका बोनस फॉर मेकिंग सेल्स ऑफ 3 cars इन अ मंथ, उसको बोनस के अंदर मिलना 30,000. तो वो 3 कारें बेचेगा तो उसको 30,000 मिल जाएगा, टोटल 50 हो जाएगा. अगर नहीं बेचेगा तो उसे बोनस नहीं मिलना. सैलरी प्लस कमीशन, सो इट कंबाइंस द स्टेबिलिटी ऑफ अ सैलरी, सैलरी भी है उसमें फिक्स सैलरी है, विद द परफॉर्मेंस एस्पेक्ट ऑफ अ कमीशन. तो कमीशन क्या है, कैलकुलेट होगा ऑन द बेसिस ऑफ प्रोडक्ट्स दैट अ पर्सन हैज सोल्ड आर हैज प्रोड्यूस्ड. तो इसमें क्या है, सैलरी भी है फिक्स एज फिक्स, और इसमें कमीशन भी है. अनदर ऑप्शन में भी कमीशन प्लस ड्रा प्लान्स. तो एक्चुअली यहाँ पे कमीशन है और ड्रा क्या है जी, दिस आर द मनी दैट कैन बी ड्रान बाय द पीपल, बाय द सेल्स पीपल, जस्ट टू मीट देयर बेसिक नेसेसिटीज. तो ये क्या है, दिस प्लान एक्चुअली अवार्ड सेल्स प्रोफेशनल विद सबसिस्टेंट पे आर ड्रास, that is money to cover basic living expenses, yet provide them with a strong incentive to excel. तो उसमें basic salary कोई नहीं है, commission है plus draw है. तो commission तो उसको तब मिलेगी जब वो product sell करेंगे. अगर किसी महीने में किसी भी period में product sell नहीं कर सकते, so they may go for draw, कि उसको दे दी जाए एक पर्टिकुलर अमाउंट, एंड दैट इज टू बी एडजस्टेड अगेंस्ट कमीशन अर्न इन सम फ्यूचर पीरियड्स. और कहीं पे जो ड्रा है आपने रीपे करना होता, मस्ट होता रीपे, कहीं पे होता है कि इफ यू आर अनेबल टू मेक फ्यूचर सेल्स, सो दिस मे बी सिंपली रिटर्न ऑफ. अच्छा, फाइनल इसकी ऑप्शन है कमीशन ओनली प्लान. हेयर सेल्स पीपल डिराइव देयर एंटायर इनकम फ्रॉम कमीशन. तो सारी उसकी क्या है, कमीशन पे बेस कर रही है. तो जितना ज्यादा एक बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर एक बैंक के लिए बिजनेस लेके आएगा, ठीक है ना, वो 50 लाख का बिजनेस लेके आता है, 10,000 का बिजनेस लेके आता है, या 10 करोड़ का बिजनेस, उसकी बेस पे उसको कमीशन मिलेगा. और देर इज नो सैलरी, देर इज नो फिक्स्ड अमाउंट टू बी पेड. अच्छा, इसमें स्ट्रेट कमीशन हो सकता है, अच्छा इसमें स्ट्रेट पीस रेट का, और इसमें ग्रेजुएट कमीशन हो सकता है कि जी इस सर्टन लिमिट तक आप 1 करोड़ तक इस तरह इतनी आपकी कमीशन होगा, और इस 1 करोड़ को अगर आप एक्सीड करते हैं सो फार दैट सरप्लस अमाउंट यू आर टू रिसीव कमीशन विद दिस रेट. तो उसमें थोड़ा सा उसको ज़्यादा कमीशन रेट मिलेगा. दिस फॉर हाउ टू एडमिनिस्टर इंसेंटिव इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान्स विद इन सेल्स एनवायरमेंट. उसमें हमने देखा है कि डिफरेंट उसकी परफॉर्मेंस क्राइटेरिया क्या हो सकता है, और डिफरेंट उसके इंसेंटिव के प्लान्स क्या हो सकते हैं. नाउ फाइनली वी आर गोइंग टू डिस्कस एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान. एडवांटेजेस क्या है जी इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान्स के, इट कैन प्रोमोट रिलेशनशिप बिटवीन पे एंड परफॉर्मेंस. सो इंडिविजुअल इंसेंटिव क्या है, इट प्रोमोट्स रिलेशनशिप बिटवीन पे एंड परफॉर्मेंस. वेल, इंडिविजुअल इंसेंटिव प्रोग्राम प्रोमोट एन इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कंपनसेशन इन एन ऑर्गेनाइजेशन, बिकॉज नाउ दे सी दैट पे इज बेस्ड अपॉन देयर परफॉर्मेंस, सो दे मे परसीव इट हाईली इक्विटेबल विद एन ऑर्गेनाइजेशन. वेल, इट इज कंपेटिबल विद इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर. सो इसके एडवांटेज, इट मे बी applied in a very positive sense within individualistic culture. What are the disadvantages? Well, this system, individual pay plan, possesses a potential to promote inflexibility. तो इसमें क्या, जिस aspect और जिस behavior, जिस activity का reward करें वो चीज़ perform करें, बाकी वो perform नहीं करें. Inflexibility, people won't be cooperative with each other. Individual plans करेंगे तो उनकी cooperation कम हो जाएगी. They won't be actually taking the burden of
another employee who is absent, ठीक है, हर एक को अपनी अपनी पड़ी होगी, किसी के साथ इंफॉर्मेशन नहीं शेयर करेंगे, किसी के साथ कोई और चीज़ नहीं शेयर करेंगे, सिंपल दे वुड बी फोकसिंग ऑन इंडिविजुअल एफर्ट्स दैट मे बी नॉट डिजायर्ड बाय सर्टन कंपनी. वेल दिस इंडिविजुअल सेंटर प्रोग्राम नीड्स कम्प्रीहेंसिव परफॉर्मेंस मेजर्स टू बी डेवलप्ड टू अवॉर्ड इंसेंटिव्स. कम्प्रीहेंसिव हमारे पास होनी चाहिए मेजर्स, क्या हमने उसकी सिंपल क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्ट को देखनी है, क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट को देखनी है, हमने उसकी कॉपरेशन को देखना है, हमने उसकी टाइम को देखना है, डिपेंडेबिलिटी को देखना है, रिलायबिलिटी, कंप्रीहेंसिव हमारे पास क्राइटेरिया होगा. अगर हमारे पास कोई भी चीज़ है दैट इज नॉट कंप्रीहेंसिव, सिंपली वी आर गोइंग टू सीक द क्वांटिटी ऑफ परफॉर्मेंस, देन ऑब्वियसली वी आर टू फोरगो दिस क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट, आर कस्टमर सेटिस्फैक्शन. Then what another disadvantage of this individual center plan is that it leads to undesirable workplace behavior because it reward only quantity of output. So undesirable work behavior ho sakta, ye ho sakta hai ki ji wo aapas mein unki competition shuru ho jaye, एक दूसरे में अनहेल्दी कंपटीशन शुरू हो जाए. कहीं पे तो कंपटीशन हेल्दी होता है ना, आप एक दूसरे से ज्यादा कंपीट करते हैं तो वो अच्छा रिजल्ट, लेकिन कहीं पे होता है कि आप एक दूसरे के एरिया में जाना शुरू, सेल्स पीपल अगर एक दूसरे के एरिया में जाना शुरू हो जाएगा तो उसमें उनकी फोकस फिर क्या है, सेल्स पे हटके उनके एक दूसरे के कॉन्फ्लिक्ट क्लैशेस पे होना शुरू हो. सो इट मे एट टाइम इट मे प्रमोट अनहेल्दी कंपटीशन. सो दिस वर द advantages and disadvantages of individual incentive plan. Now we are to discuss this summary of lecture 13. Here we have discussed variable pay. Kya it is in excess of their basic salary, it determines partially or completely their level of salary that is determined on the level of their performance that is predetermined. कोई भी ऑब्जेक्ट उसको इंडिविजुअल, उसको ग्रुप बेस्ड ऑब्जेक्ट या ऑर्गेनाइजिंग ऑब्जेक्ट उसके साथ लिंक आते हैं पार्शियली या कंप्लीटली एंड इट इज बियॉन्ड देयर बेसिक सैलरी. हमने यहाँ पे अजम्पशन पढ़े वेरिएबल बेसिक पे सिस्टम के, हमने यहाँ पे टाइप्स ऑफ वेरिएबल पे डिस्कस की, इंडिविजुअल हैं हमारे पास, ग्रुप इंसेंटिव्स हमारे पास, ऑर्गेनाइजेशन वाइड इंसेंटिव्स हैं. वी हैव डिस्कस व्हाट आर द फैक्टर्स दैट अफेक्ट वेरिएबल पे प्लान्स, ठीक है ना, उसमें देखा कि उसका फिट होने जो ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव्स का, दिस वेरिएबल प्लान इज एबल टू प्रोड्यूस डिजायर्ड बिहेवियर अमंग एम्प्लॉयज, और दूसरी चीज हम डिस्कस की यहाँ पे. फिर हमने देखा इंडिविजुअल इंसेंटिव्स हमने डिस्कस किए, जिसमें हमने पीस रेट सिस्टम डिस्कस किया, बोनस डिस्कस किए एंड स्पेशल इंसेंटिव प्रोग्राम डिस्कस किए. फर्दर वी आल्सो डिस्कस हाउ वी कैन अप्लाई द सेल्स इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान्स विद इन सेल्स एनवायरनमेंट, कि जो सेल्स फोर्स है उसकी कंपनसेशन और उसके इंसेंटिव कैसे ड्रॉ कैसे डिटर्मिन. तो यहाँ पे हमने डिस्कस किया है कि उसकी परफॉर्मेंस क्राइटेरिया किस बेस पे होनी चाहिए एंड व्हाट आर द ऑप्शंस फॉर डिटरमिन वेरिएबल पे. एट द एंड वी हैव डिस्कस एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान्स. नाउ दीस आर द रेफरेंस बुक्स फॉर दिस लेक्चर. सो मोस्ट ऑफ द लेक्चर हैव एक्चुअली एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, रॉबर्ट एल मैथर एंड जॉन जैक्सन. अ फ्यू ऑफ टॉपिक्स हैव बीन अडॉप्टेड फ्रॉम स्ट्रेटेजिक कंपनसेशन, अ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट अप्रोच, जोसेफ जे मोर्टिचियो, पब्लिश बाय पियर्सन एजुकेशन. सो स्टूडेंट दिस वॉज ऑल अबाउट लेक्चर 13. थैंक यू वेरी मच.